उस शाम आसमान ने जैसे जामुनी रंग ओढ़ लिया था। पूरी सल्तनत की सांसें थमी हुई थी। मैं एक राजकुमारी थी। मेरा जन्म, मेरा सिंहासन, मेरा फर्ज, सब कुछ पहले से तय था, एक लिखी हुई किताब की तरह। लेकिन तकदीर की स्याही उस रात बदल गई जब मैं उससे मिली। वो एक बंजारा मूर्तिकार था, हाथों में पत्थर तराशने की सख्ती, पर आंखों में सदियों पुरानी नदी जैसा ठहराव। ना कोई भविष्यवाणी, ना बादलों की गरज, बस एक ऐसा एहसास जिसे मैं नाम नहीं दे सकी, बस पहचान सकी। हम वक्त चुराकर मिलते थे, जब मंदिर की घंटियों की गूंज जंगल की हवा में घुल जाती थी, जब दुनिया की नज़र हम पर नहीं होती थी। उसने मुझे टूटी हुई चीज़ों में खूबसूरती देखना सिखाया और मैंने उसे सिखाया कि खामोशी कैसे बातें करती है। मगर बिन नामो निशान वाला इश्क कभी छुपता नहीं। महल की दीवारों तक फुसफुसाहट पहुंच गई। एक राजकुमारी और एक मूर्तिकार, भोर और सांझ का मिलन। राजपुरोहित ने पवित्र अग्नि में देखा और कहा, प्रेम सच्चा है पर लकीरों में लिखा नहीं है। जिस रात उसे कैद किया गया, नदी बिना बारिश के ही उफान पर आ गई। मैं अपने पिता के सामने खड़ी थी। आवाज़ कांप रही थी पर फैसला अटल था। मैंने ताज के बदले प्यार को चुना। दरबार सन रह गया। हमारे न्याय के लिए देवताओं को बुलाया गया। हमें उस वर्जित वन में भेजा गया, उस प्राचीन मंदिर में जहाँ वक्त के मायने बदल जाते हैं। शर्त ये थी, अगर हमारा प्रेम पवित्र हुआ तो द्वार खुल जाएगा, और अगर नहीं तो हम हमेशा के लिए गायब हो जाएंगे। भीतर एक मायावी आईने ने हमें हमारे हर पिछले जन्म दिखाए। कभी हम प्रेमी थे, कभी दुश्मन, कभी अजनबी। हर बार एक दूसरे को ढूंढना और हर बार खो देना, यही तो श्राप था। तभी एक आकाशवाणी हुई, इस चक्र को तोड़कर सब भूल जाओ, या फिर एक बलिदान देकर इसे हमेशा के लिए अमर कर दो। मैं कुछ कहती उससे पहले ही उसके होंठों पर मुस्कुराहट थी। उसने कदम बढ़ाया। धीरे धीरे पत्थर उसके जिस्म पर चढ़ने लगा। मैं यहीं रुकूंगा, उसने धीमी आवाज में कहा, ताकि तुम एक बार जी सको, बिना किसी इंतजार के। मैं अकेले वापस आई। मैंने सिंहासन त्याग दिया और उस मंदिर के चारों तरफ एक नई दुनिया बसा ली, उस रक्षक के इर्द गिर्द जिसका चेहरा कोई नहीं जानता। लेकिन लोग कहते हैं कभी कभी शाम को जब हवा घंटियों से टकराती है तो वो मूर्ति मुस्कुराती है। और मैं बस उस मरकत के पेड़ के नीचे बैठी रहती हूँ। अब मैं राजकुमारी नहीं हूँ, पर पहली बार मैं खुद को पूरा महसूस करती हूँ, क्योंकि वक्त की सरहदों से परे आखिरकार मेरे इश्क ने ठहरना सीख लिया है।